मेरी फेवरेट ड्रिंक पता है क्या है? चाय। पर मेरी सबसे अच्छी चाय सबसे खराब थी। हैं? मैं एक बार लोकल ट्रेन से ट्रैवल कर रही थी एंड आपको तो पता ही है इन ट्रेन में मिनट मिनट पे खाने पीने के हजारों ऑप्शंस मिलते हैं। कोई आइसक्रीम बेचता तो कोई समोसे तो कोई भेल, बट मेरी नजर उस चाय वाले पे पड़ी जो बेच रहा था खराब चाय। उसने कहा खराब से खराब चाय पियो। मैं उसकी बात से इतनी इंट्रीग्ड हो गई कि बावजूद इसके कि मुझे उस वक्त चाय पीने का मन नहीं था, फिर भी मैंने एक प्याली चाय की ले ली और वो चाय मेरी वन ऑफ द बेस्ट चाय में